यहीं से भाग आया हूँ, छोड़ूंगी नहीं उसे। बेटा चमन भाग ले। ये क्या हुआ, भूकंप आ गया क्या? शांत हो जा माता, शांत हो जा माता, शांत हो जा। अब ये ले तू, बचाओ अपने आप को। दोस्तों पार्ट 2 देखने के लिए वीडियो को सब्सक्राइब कर दो और कमेंट कर दो।